गाइज, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। गाइज, आज मेरी ब्लॉग की स्टार्टिंग हो गई है सुबह के 8 बजे से। और मैं आज मेरी अपने बच्चे को स्कूल पहुंचा के तो यहाँ से मैं जा रही हूँ गार्डन घूमने। ये देखिए गाइज, बिल्कुल शांत सा माहौल है। पानी और पक्षी की चहकने की आवाज़ है अभी। और ये देखिए यहाँ झील आज खुला है। ये देखिए, और सूरज की पहली किरण और सूरज की लालियाँ देखिए। और वहाँ से सूरज की किरण सीधे तालाब में लालियाँ दिख रही है। ये आजकल मैं बच्चे को स्कूल पहुँचाने के बाद रोज़ आ जाती हूँ यहाँ टहलने। और बहुत अच्छा लगता है यहाँ आके। सुबह सुबह फ्रेश हवा, खुले आसमान के नीचे सूरज की पहली किरण और ठंडी ठंडी हवा भी है। आज भी मैं अकेली नहीं आई हूँ, मेरे साथ मेरे हस्बैंड आए हैं। मैं स्कूल पहुँचाने जाती हूँ बच्चे को, लेकिन वो तब तक ही एक्सरसाइज किए रखते हैं। वो सुबह इन ताज़े फूलों का नज़ारा देखिए। ये देखिए गाइस, कितने सुंदर सनफ्लावर के फूल खिले हैं येलो कलर में। ये देखिए।